करने में मेहनत देख रहे हो। सोलो शूट ऐसे होता है भाई। कभी आप भी कैंपिंग करो, सिनेमैटिक्स लेने हो तो ऐसे ही ले सकते हैं आप भी। हाँ, तो भाई दोस्तों यहाँ पहुँचते पहुँचते हो चुके हैं भाई हालत डाउन। और अभी लगभग टाइम बताऊँगा ना, आप भी यकीन नहीं मानोगे कि इस टाइम तक गर्मी हो रही है। 5:30 तक इतना भयंकर गर्म हो रखा है माहौल। अब थोड़ा सा ठीक होने लग जाएगा। तो थक गया हूँ भाई काफ़ी ज़्यादा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों मैं लेयरिंग नहीं लगाऊंगा, ऐसा ही रहने देता हूँ खुला खुला सा टेंट। फिर लगा लेंगे रात होते लेयरिंग। हवा क्या मस्त चल रखी है यार यहाँ पे। अगर आज मैं बहुत अच्छे टाइम पे आ रखा हूँ, मैं फुल नेचर को एंजॉय कर पाऊँगा, साथ में जो है कि अपना बढ़िया से मज़े भी ले पाऊँगा, कुकिंग भी कर पाऊँगा टाइम से। आज सब कुछ होगा, वरना 2-2 बजे सोता हूँ ना, फिर वो हेल्थ पे बैड इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं। तो इसलिए चलो दोस्तों, चलो थोड़ी देर रिलैक्स करता हूँ यार, पसीना पसीना हो गया। और एक अच्छी सी ड्रिंक बनाता हूँ, और तभी तक आप लोग ड्रोन शॉट का आनंद लें। Cheers guys. मज़ा आ गया।
भी अच्छे से लग चुका है। और समर के हिसाब से ना ये टेंट एकदम बेस्ट टेंट है। तो भाई दोस्तों चलो, अभी से अगर प्रिपरेशन करेंगे तो फिर भी पूरी रात होगी, और लेकिन हम कम से कम टाइम से तो खा पाएंगे। ये चलो यार, मज़ा आ रहा है आज, पता है कुल मिलाकर के मज़ा आ रहा है। और मेरे को जलजीरा पी का भी मज़ा आया, और काफ़ी टाइम के बाद जलजीरा पिया। लगभग ना मैंने लास्ट टाइम जब जलजीरा पिया होगा तब मैं स्कूल में पढ़ता था, और दोस्त लोग लाते थे तो जलजीरा को ना हम लोग चाटते थे मस्त करके, और अच्छा टाइम पास भी रहता था। देखो दोस्तों, प्याज को मैंने बारीक से चॉप किया, और टमाटर को रफली चॉप करेंगे क्योंकि हम लोग को इसको ना ग्राइंड करना है, इसलिए। अभी अपना लगभग सारा सेटअप हो चुका है, बढ़िया से सुकून है, क्योंकि आज मैं टाइम से खा लूँगा। थोड़ा सा लाइटिंग वगैरह की व्यवस्था कर लेते हैं। तो ये आज की जो कुकिंग होगी भाई वो नॉनवेज बनने वाला है, तो वेजिटेरियन भाई लोग अभी से ही इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। मैं इस बॉक्स को खोला भी नहीं है, आप कुकिंग पार्ट या स्किप कर सकते हैं भाई, बिल्कुल से, है ना। जो है कि इस चिकन को ना मैरिनेट कर लेंगे, और इसको लगभग 15-20 मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि ये मसाले जो है कि अंदर तक एब्जॉर्ब हो सके। और आज जो बन रहा है भाई वो बन रहा है अपना बटर चिकन, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, पहली बार खाने वाले हम लोग इस कैंपिंग में कुछ ऐसी डिश। तो चलो, ये भाई अपना खुल गया मसालों का पिटारा। तो आज पुराने दिन याद आए यार, काफ़ी टाइम के बाद। और दही का जो हार्ड पार्ट है ना, ये लेना है हमें। सबसे पहले पड़ेगा भाई नमक, फिर पड़ेगा आपका जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा भाई बारबेक्यू मसाला। बस फिलहाल इतना ही डाल करके मैरिनेट करेंगे। इस पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी पड़ता है, मैं पेस्ट बनाना मैं उसका भूल गया था, उसको कर लेंगे भाई मिक्स। संपूर्ण, ओके। इसको भाई ढक देंगे। जो है कि भैया इसको 10, 15, 20, 25, 30 मिनट जितना देर रखेंगे ना उतना अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। तो इसको साइड ही रख लेते हैं, और हाथ वाथ धो करके शाम की चाय की प्रिपरेशन करते हैं। अंदर आने का रीज़न ये है कि भाई बाहर साइड थोड़ा सा डर लग रहा था ओपन में ना, क्योंकि होता ये है कि भाई जंगली जानवरों का कोई भरोसा नहीं होता है, वो चुपचाप घात लगा कर बैठ।
और आजकल ना रात काफ़ी लेट से हो रही है, जिसकी वजह से भाई टाइम का बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है। देखो 8:50। ठीक ठाक है यार। आज चाय उतनी कुछ खास नहीं बनी यार, पता नहीं क्यों। मतलब नॉर्मल चाय बनी है, इलायची वगैरह भी डाली, पता नहीं वो वाला टेस्ट नहीं आ पाया। आह। 9:13। और आजकल एक तो रात भी लेट हो रही है ना, और ओए, और साथ में आसपास भी नज़र मारते रहना है कि कहाँ पे क्या सिचुएशन है करके, वो ज़रूरी हो जाता है। बैठे रहते हैं और बस एक मौका चाहिए होता है, और बस अगर हमारी गर्दन उनके पास पहुंच गई ना तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा तो वरना यार एक बार के लिए आदमी बच सकता है। आपके काजू तो टमाटर देखो काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। अब जब ये ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद जो है कि इसको हम लोग ग्राइंड कर लेंगे। फिलहाल तभी तक के लिए मैं आटा वगैरह लगा लेता हूँ। पहले तो भाई मैदा पड़ेगा, और ना मैदे पे थोड़ा सा मैं गेहूं का आटा भी डालूंगा, जिससे कि थोड़ा सा ये हेल्दी बने, वरना ना ये पूरा मैदे का ही अनहेल्दी हो जाएगा। बढ़िया। बढ़िया, आटा अपना लग चुका है। थोड़ा सा ना इस पे ऑयल लगा करके छोड़ देंगे ताकि आटा सूखे ना, ऐसे ढक देंगे। तो चलो भाई दोस्तों, अब जो है कि प्रिपरेशन कर लेते हैं। टाइम भी काफ़ी हो रहा है यार, पता ही नहीं चल रहा टाइम का। पता है 10 बजने को है, 9:57 हो गया है। और अब जो है कि फटाफट से जो अपना भाई मैरिनेटेड चिकन था, जो कि लगभग 1 घंटे से ऊपर हो गया इसको रखे हुए एक जगह, तो इसकी बारी है भाई। इसको करेंगे फ्राई। तो थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, बाकी का इस पे पड़ेगा बटर,
क्योंकि बटर चिकन है तो भाई इस पर बटर का बहुत यूज होगा का। हल्की हल्की आंच पे इसको जो है कि बढ़िया से रोस्ट होने देते हैं, तभी तो मज़ा आएगा ना। अब इनको ना दूसरी तरफ से ऐसे पलट लेंगे और बढ़िया से अच्छे से पकाना है इनको हम लोग को। भाई दोस्तों, इसको अलट पलट के बढ़िया से देख लिया है तो लगभग जो है कि चिकन अपना पक चुका है। और अब जो है कि इसको रख देंगे। अब जो है कि बटर चिकन बनने में कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ग्रेवी रेडी है, सब कुछ रेडी है। और ये चलो, ये हो गया। इसको थोड़ा पका लेंगे और इस पर थोड़ा सा डालेंगे क्या, बटर। चलो, ये गया भाई बटर। नमक वगैरह मैंने ऑलरेडी सारी चीज़ों में डाल रखा है। सबसे पहले भाई इस पर जो चीज़ें पड़नी है वो है धनिया मसाला, थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हमने ना मैरिनेशन के टाइम पे हल्दी नहीं डाली थी। गरम मसाला, बढ़िया। लाल मिर्च, थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च, जिससे कि थोड़ा सा कलर इन्हेंस हो इसका। चिकन था उसको भी डाल देंगे, चिकन पीसेस। ये बढ़िया बढ़िया से इसको कर लेंगे मिक्स अप। चलो जी दोस्तों, अपनी ऑलमोस्ट भाई बन चुकी है ये बटर चिकन मसाला बन चुका है। अब इस पे जो है कि डालेंगे हम क्रीम। और साथ में डालेंगे बटर। ना समझो, अगर ना आप लोग ऐसे ही सोलो कैंप कर रहे हैं तो टाइम पे आप लोग को नज़र बनानी पड़ेगी, बाहर साइड को देखते रहना पड़ेगा। इससे ये होता है कि भाई बाहर साइड कुछ आए ना आए, कुछ आया भी होगा ना तो वो भी आप पे अटैक नहीं करेगा। बहुत एक्टिव रहेंगे हम तो खतरा नहीं रहेगा हमें, और तो क्या होगा, है ना। और बाकी का फ़िलहाल खाने को मैं भाई बहुत उत्सुक हूँ, क्योंकि अपना ये बन चुका है। अब रोटी बनाने की देर है, तो गर्मा गर्म रोटियाँ बनाते हैं। मतलब जो मैंने सोच रखा है ना, रुमाली रोटी। अब वो बन पाती है नहीं बन पाती देखते हैं, क्योंकि उसके लिए ना कढ़ाई चाहिए होती है। उल्टी कढ़ाई पे बनता है या फिर उल्टा कोई भगोना टाइप का होना चाहिए। तो कितना बढ़िया बन रखा है, तो इसको ना इस पे उलेट देंगे। चलो भाई दोस्तों, ये देखो सॉफ्ट जो आटा था ना, बस इसको ना हमको ऐसे करके चलाना है। और तभी तक थोड़ा सा भाई यहाँ बना लेना हमको नमक पानी। देखो दोस्तों, बन रहा है ना नॉन स्टिक एकदम पैन। नॉन स्टिक पैन की तरह काम करेगा ये। ये देखो जी दोस्तों, शक्ल देखो।
क्या बढ़िया से बन गई ना रोटी अपनी। तो अभी क्या करना है, इसको फोल्ड कर लेना है, इसको रख लेना है इस पे, तो भाई ढक लेना है, नहीं तो ना ये बन जाएंगे पापड़। फुल जुगाड़ में काम चल रहा है भले ही, लेकिन बन रही हैं अपनी रोटियाँ। अब इस पे लास्ट में कसूरी मेथी पड़ जाएगी। चलो जी दोस्तों, इस तरफ जो है कि देखो अपने क्या बढ़िया प्यारी प्यारी रोटियां रेडी हैं सारी की सारी। देखो कितनी सॉफ्ट हैं, वाह। तो मजा आएगा साथ में भाई। वाह है ना दोस्तों, एकदम यूनिक। देखो बाकी का इतना सा और बच रहा है, इसको लेते रहेंगे। तो चलो, अब रहा नहीं जा रहा भाई रुमाली रोटी। वाह भाई साहब, ये क्या चीज है यार। बहुत ही जबरदस्त सच में। सच में यार, ये हुई चीज, इसको बोलते हैं चीज। बहुत जबरदस्त। चलो मैं अपना ये खाना फिनिश करता हूँ। फिनिश का लास्ट रोटी बची है, और फिर उसके बाद मिलता हूँ, ठीक है। बारह बज करके 11 मिनट, 11 बजे खाऊंगा सोच रहा था, लेकिन 12 बज गया। लेकिन कोई नहीं भाई, 2 बजने से तो अच्छा ही है, वरना तो आपको पता ही है ना, रोज 2 बजते हैं भाई खाना पीना खाने में अपने। तो चलो, कुल मिला करके बहुत ही मजा आया यार। खाना तो इतना डिलीशियस था कि भाई सच में बहुत ही मजा आया। मतलब सारा का सारा खत्म कर गया। देखो ये। ओके, गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स। मिलते हैं आपको मॉर्निंग पे। और तुम्हारा भाई पहले उठ गया था, आज सूर्य उदय से पहले उठ गया था। और सूर्य उदय का व्यू कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, जो टाइम लेस मैंने लगाया था अभी, है ना। तो यार नींद तो काफ़ी अच्छी आई रात में, और लगभग ना 12:30 के आसपास। चाय भी बन चुकी है।
तो भाई दोस्तों, एक अलग ही बात है यार इन वादियों में सुकून भरी ज़िंदगी जीने का, जो कि भाई एक कैंपिंग के जरिए ही मिलती है मुझे बस। और कल ना पूरे नीचे के जंगल में आग लगी हुई थी, और अब वो आग बुझ चुकी है। पता नहीं, शायद से बीच में जो नदी पड़ती है उसके पार नहीं आने दिया आग ने, वरना इस पहाड़ी में भी आग लगी होती। तो यार अब ये है कुल मिलाकर के, क्या कहेंगे अब इस पर, मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ अभी। आसपास में जो भी गंदगी थी वो सब साफ करके मैं ले जा रहा हूँ भाई, है ना। तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जरूर से पसंद आया होगा। लाइक कर देना, फिर बाकी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं आपको एक और नई कैंपिंग वीडियो पे, तभी तक के लिए टेक केयर, टिल देन बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, मातरम मातरम मातरम, वंदे मातरम।